Good morning, student. Today, the topic related to the Olympic movements, unit second. In Olympic movement, unit second, today my different topic, in the four topic related to the Olympic. Number one, Olympic ceremony of Olympic Games. Sorry, opening ceremony of Olympic Games. Number two, closing ceremony of Olympic Games and Summer Olympic Games and Winter Olympic Games. There are the four topics related to the Olympic movements. And क्या क्या चीजें इनके अंतर्गत आएंगी ये मैं आपको आज इस यूनिट में इस टॉपिक में आपको बताऊंगा. तो टॉपिक इज द फर्स्ट ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द ओलंपिक गेम्स. ओपनिंग सेरेमनी इन द ओलंपिक गेम द फर्स्ट ऑफ ऑल ओलंपिक टॉर्च ऑन फ्लेम इज लिट टू सन रेज इन ओलंपिक विलेज ग्रीक एंड इट इज ब्रॉट to that city where the Olympic Games are going to be held. The president of prime minister declares the game open in the stadiums. Before this process, all the sport person take part in the march past. And they take oath. Later on, recreational and cultural programs are organized. Olympic flag is the hosted and Olympic flame of the stadium is kind by the torch. So this is a explain the opening ceremony of the Olympic Games. कभी भी कोई भी गेम अगर ऑर्गेनाइज होता है ओलंपिक का किसी भी ईयर में और किसी भी कंट्री में सबसे मेन उसमें जो चीजें होती हैं वो है ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी. ठीक है, इसको प्रॉपर तरीके से उनको करवाना है. कई देश उसमें जो है पार्टिसिपेट करते हैं और किस किस तरीके से उनको जो है ऑर्गेनाइज करते हैं वो सब चीजें जो है आज एक्सप्लेन किया जा रहा है. ओलंपिक सेरेमनी ऑफ ओलंपिक गेम्स एंड क्लोजिंग सेरेमनी ऑफ द ओलंपिक गेम्स. इन क्लोजिंग सेरेमनी ऑफ द ओलंपिक गेम स्पोर्ट पर्सन फ्रॉम ऑल द कंट्रीज असेंबल इन द स्टेडियम फॉर क्लोजिंग सेरेमनी. द मेयर ऑफ दैट सिटी एंड द प्रेसिडेंट ऑफ द मैनेजिंग कमिटीज escort the president of the International Olympic Committee to the stadiums. He declared the game closed. After that, Olympic flag is the lowered and it is given to the mayor of the cities. Various cultural programs are organized. The Olympic flame is the exhibit. At last the game come to an end with the Olympic song. Olympic song के साथ जो है game का end करते हैं और सभी countries के लोग जो है line up रहते हैं. उन मार्च पास होती है, round काटे जाते हैं पूरे ground के और फिर उसको जो है एंड की घोषणा कर देते हैं. वहां के जो है प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जो है जो भी इसको चीफ गेस्ट होगा वो उसको जो है क्लोज करने के लिए परमिशन देगा और फिर बताया भी जाएगा कि आने वाले समय में जो है ओलंपिक गेम कौन सी कंट्री में होंगे. ये सब चीजें हैं क्लोजिंग सेरेमनी के एक पार्ट है. नेक्स्ट देयर आर द टू टॉपिक इज कंप्लीट एंड थर्ड टॉपिक इज अ समर ओलंपिक गेम्स. Summer Olympic Games and there are the Winter Olympic Games. But Summer Olympic Games क्या है?
The first Summer Olympic Games were held in the Athens in 1896. Summer Olympic is a multi-sports event that is hosted by different countries once in 4 years. The International Olympic Committees organize these games and inspect or supervise the host city preparations. In each Olympic event, gold, silver and bronze medal are awarded for first, second and third places. In Summer Olympic Games, the tradition to award the medals was started in 1904. Olympics, which were held in the St. Louis, USA, the first Summer Olympic Game with 245 sport persons, of whom more than 200 were Greeks, and 14 countries took part in these games. In these games, female athletes were not allowed to participate. However, only one woman named Stamita Riviti ran the marathon race. Unofficially, she was not allowed to participate by the committees. The United States of America has hosted 4 Summer Olympic Games so far. Great Britain has hosted 3 Summer Olympic Games, all in London. 4 cities, Athens, Paris, Los Angeles and Tokyo, has hosted 2 Summer Olympic Games each. Tokyo is the only city outside the accident world to host the Summer Olympics. Asia has hosted Summer Olympics in 1964. Japan, 1988, South Korea and Australia, 2008. Australia has hosted Summer Olympic twice, in 1956 and 2000. There are only 5 countries: Greek, Australia, France, Great Britain and Switzerland, who have represented at every Summer Olympics. London is the first city of host the Summer Olympic 3 times. London is the first city to host the Summer Olympic 3 times. In 1900 at the Paris Summer Olympic Games, who were allotted? The participants in 1916, 1940 and 1944 Summer Olympic were not held due to World War. In 1952, at the Helsinki Summer Olympics, the USSR team participated for the first time and became one of the dominated teams. In 1964, the Tokyo Olympics were the first to be broadcast worldwide on televisions. 1964 mein television mein aa gaya tha. In 1972, at the Munich Summer Olympics, there was a terrorist attack in which terrorists killed 2 Israeli and 9 other hostages.
ये जो इसराइल के जो सैनिक उसको प्लेयर्स को जो मारा था वो 1972 में इसराइल इसराइल के कई खिलाड़ियों को वहां पे मार दिया गया था और भी कुछ लोग इसमें इंजर्ड हुए थे। लेकिन इसराइल की जो मोसाद जो एजेंसी है, जो एजेंसी जो काम करती है अपनी सेना के लिए, उसने मोसाद ने जो है जिन्होंने उन खिलाड़ियों को किल किया था उनको चुन चुन कर उनको जो है 10-20 सालों के अंदर अंदर उन्होंने को मार गिराया था। तो इसराइल के सैनिकों को ये इसलिए वाक्य है क्योंकि ये मैंने पढ़ा भी था और मैंने देखा भी है इसको कि किस प्रकार से मोसाद ने अपने प्लेयरों का बदला लिया 1972 में जिनको किल किया गया था, मारा गया था टेररिस्ट के द्वारा। इसके बाद इन 1980 द मॉस्को ओलंपिक वर बायकॉट बाय यूएसए, वेस्ट जर्मनी एंड जापान अगेंस्ट लॉस एंजेलिस ओलंपिक्स वर बायकॉटेड बाय द यूएसएसआर एंड इट्स एलाइज्ड कंट्रीज इंक्लूडिंग रोमानिया। इन द 2008 ओलंपिक वर हेल्ड इन द बीजिंग चाइना, इन दिस गेम माइकल फेल्प्स द स्विमर फ्रॉम यूएसए सेट अ रिकॉर्ड ऑफ 8 गोल्ड मेडल एट द सिंगल ओलंपिक्स। इन 2012 लंदन होस्टेड द समर ओलंपिक द थर्ड टाइम्स, नाउ द नेक्स्ट समर ओलंपिक गेम आर टू हेल्ड इन द टोक्यो इन 2020। देखिए जो बता रहे हैं कि इन 2012 लंदन होस्टेड द समर ओलंपिक द थर्ड टाइम्स, नाउ द नेक्स्ट समर ओलंपिक गेम 2012 में ही उन्होंने अलाउ कर दिया था कि समर ओलंपिक गेम कहां होंगे 2020 में, वो टोक्यो में होने हैं। लेकिन टोक्यो में ओलंपिक इसलिए नहीं हो पाए थे कि कोरोना काल चल रहा था, कोरोना काल के अंतर्गत सारी फ्लाइटें बंद थी, सारी कंट्रीज बंद थी, कोई इधर से उधर नहीं जा पा रहा था। तो क्या हुआ, जो ओलंपिक टोक्यो में होना था वो 2021 में वो जो है टोक्यो में होना है, अब होना है अगस्त में जो है टोक्यो में ओलंपिक के गेम होने हैं। एक साल वो पोस्टपोन कर दिया, कैंसिल नहीं किया है, पोस्टपोन किया है। कैंसिल इसलिए नहीं किया है, अगर कैंसिल करेंगे तो क्या होगा, जो मेहनत जिनकी बचपन से मेहनत है जिन प्लेयर की, जिनका सपना ओलंपिक में जाना है, उनका वो पूरा नहीं हो पाएगा। और जब 4 साल बाद जब फिर ओलंपिक आएंगे, अगर हम उसको कैंसिल कर देते हैं, 4 साल बाद कर लेंगे, तो वो समय निकल चुका होगा उन प्लेयर का जिन्होंने अपनी कई सालों से तैयारी की है। तैयारियां किसमें है, रेसल में है, 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, लॉन्ग जंप, हाई जंप, और आपका जो है जेवलिन थ्रो, डिस्कस थ्रो, हैमर थ्रो, और इस तरीके से कई जो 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 स्पोर्ट्स हैं वो सब उनकी मेहनत जो है खराब हो जाएगी और नेक्स्ट 4 साल बाद जो बच्चे आएंगे वो उनको बीट कर जाएंगे। तो इसलिए ये ओलंपिक जरूर होने हैं और नेक्स्ट जो ओलंपिक होंगे वो 3 साल बाद होंगे, इसलिए होंगे क्योंकि वो उन्होंने डिसाइड कर रखा है कि भाई 2020 में अगर टोक्यो में होना है तो 2024 में जो है जहाँ भी वो उसको होना है, लेकिन वो पोस्टपोन हो गया 2020 वाला, 2021 में वो होना है, तो फिर वो 3 साल बाद ही करेंगे, उसको आगे नहीं करेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है पूरी वर्ल्ड में तो तब उसको आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन पूरे वर्ल्ड ओलंपिक गेम्स में 120 ईयर में, देखिए 1896 में जो है ओलंपिक गेम को जो है स्टार्ट किया गया था जैसे मैंने आपको बताया अभी, लेकिन अब 120-125 ईयर में सिर्फ 2 बार कैंसिल हुए हैं गेम, जब वर्ल्ड वॉर चल रहा था पूरे संसार में, पूरे वर्ल्ड में। सो नेक्स्ट हम अगली अपनी जो है विंटर ओलंपिक गेम के बारे में देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा और लास्ट वाला जो पॉइंट है वो है हमारा विंटर ओलंपिक। विंटर ओलंपिक को देखते हैं, विंटर ओलंपिक क्या है। विंटर ओलंपिक द विंटर ओलंपिक गेम आर आल्सो पार्ट ऑफ द मेजर इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट्स, दीज गेम आर आल्सो हेल्ड वंस इन 4 ईयर, दीज गेम आर प्रैक्टिस्ड ऑन स्नो एंड आइस, द
first Winter Olympic Games were held in the France in 1924. France in 1924, पहला जो विंटर ओलंपिक गेम हुआ था वो 1924 में फ्रांस में हुआ था, और पहला ओलंपिक जो समर गेम है वो सबसे पहले 1896 में हुआ था एथेंस में। ठीक है, ये चीज याद रखने वाली है और इन्हीं से ही एमसीक्यू क्वेश्चंस बनते हैं। अब मैं नेक्स्ट क्लासेस में जो है एमसीक्यू क्वेश्चन भी लेके आऊंगा, क्लासेस लंबी भी होंगी, एमसीक्यू जरूर आप लोग जो है देखें, और ट्वेल्थ में जो है और इलेवेंथ की जो फाइनल पेपर जो पेपर होने हैं उसमें एमसीक्यू भी पूछे जाएंगे कि फर्स्ट ओलंपिक गेम कब हुआ और सेकेंड ओलंपिक गेम कब इसकी शुरुआत हुई। ठीक है, चलिए हम आगे चलते हैं। दीज फ्रांस इन 24 दीज गेम वर हैड इन द कंटिन्यूसली बिटवीन 1924 टू 1936 कंटिन्यू ये चलते रहे थे। ठीक है, देन दीज ओलंपिक वर इंटरप्टेड बाय द सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1948 में जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो है विंटर ओलंपिक गेम नहीं हुआ। ठीक, दीज ओलंपिक रिज्यूम एंड वर हैड वंस इन द फोर ईयर अंटिल 1992 बोथ विंटर गेम विंटर एंड समर ओलंपिक गेम वर हैड इन द समर सेम ईयर बट अकॉर्डिंग टू द डिसीजन टेकन बाय द इंटरनेशनल ओलंपिक कमिटीज द विंटर ओलंपिक वर हैड इन द 1994 इंस्टेड ऑफ 1996 द 2 year गैप बिटवीन समर एंड विंटर ओलंपिक वॉज फिक्स्ड बाय द आईओसी एंड आईओसी मीन्स इंटरनेशनल ओलंपिक कमिटी। अब इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी कब बनी थी इसको भी हमें देखना है। द विंटर ओलंपिक गेम हैज बीन होस्टेड इन 3 कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड बाय 11 डिफरेंट कंट्रीज। द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ द अमेरिका हैज होस्टेड दीज गेम 4 टाइम्स, फ्रांस 3 टाइम्स, वियर ऑस्ट्रिया, कनाडा, जापान एंड इटली। ऑस्ट्रेलिया, जापान, इटली, नॉर्वे, स्विट्जरलैंड ट्वाइस ईच, जर्मनी, यूगोस्लाविया एंड रशिया ऑर्गेनाइज विंटर ओलंपिक ओनली वन। 12 कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड हैव सेंट देयर स्पोर्ट्स पर्सन टू पार्टिसिपेट इन द एवरी विंटर ओलंपिक गेम्स। देयर आर द 6 कंट्रीज हु हैव वॉन मेडल एट एवरी विंटर ओलंपिक्स। नॉर्वे हैज सिक्योर्ड दैट मैक्सिमम नंबर ऑफ गोल्ड मेडल्स फॉर द मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स। इन 2018 द विंटर ओलंपिक विल बी होस्टेड बाय साउथ कोरिया एंड आफ्टर दैन इन 2020 इट विल बी हेल्ड इन द बीजिंग चाइना। तो ये हमारा जो है विंटर ओलंपिक गेम भी हमारा कंप्लीट हो गया है। First is the topic. Today, topic is the opening ceremony of the Olympic Games, closing ceremony of the Olympic Games, Summer Olympic Games and Winter Olympic Games. तो ये मैंने बताया था। I will teach what type of the question come in the exam related to this topic. Questions के भी बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। और मैंने आपको बताया था कि MCQs भी मैं लेके आऊँगा। अब नोट करके रखूंगा अपने पास 10 पॉइंट्स कम से कम उस टॉपिक से, और आप लोग तैयार रहें। क्वेश्चन के बारे में पूछते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं इन टॉपिक से रिलेटेड। बुक्स में अगर हम देखें तो इसमें लिख रखा है कि बुक्स में अगर हम क्वेश्चन देखते हैं इनसे रिलेटेड तो राइट अ शॉर्ट नोट ऑन opening ceremony of Olympic game. Write a short note of the opening ceremony of the Olympic game. तो ये कौन से game की बात हो रही है? ये modern Olympic game की बात हो रही है। अगर ये लिखा है कि discuss, write a short note on Olympic ceremony of
एशियन ओलंपिक गेम, तो वो एशियन ओलंपिक इसका भी है क्वेश्चन रिलेटेड, इसे रिलेटेड क्वेश्चन है, इसमें दे रखा है कि क्वेश्चन नंबर 16 डिस्कस अबाउट द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ एशियन ओलंपिक गेम। देखिए ये क्वेश्चन एक है इसमें और इस वाले क्वेश्चन में कि डिस्कस अबाउट द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ ओलंपिक गेम, तो अगर ये क्वेश्चन है तो इसमें मॉडर्न ओलंपिक गेम की ओपनिंग सेरेमनी के बारे में बताना है, और अगर ये क्वेश्चन आता है कि डिस्कस अबाउट द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द एशियन ओलंपिक गेम, तो एशियन ओलंपिक गेम के बारे में डिस्कस करना है। अब हम आगे चलते हैं, इसमें अगर हम क्वेश्चन का उत्तर आंसर हम देंगे तो राइट ए शॉर्ट नोट, तो उसमें यही होगा कि ओलंपिक टॉर्च और फ्लेम इज लिट थ्रू सन रेज इन द ओलंपिक विलेज ग्रीक एंड इट इज ब्रॉट टू दैट सिटी वेयर द ओलंपिक गेम आर गोइंग टू बी हेल्ड, द प्रेसिडेंट ऑफ प्राइम मिनिस्टर डिक्लेयर द गेम ओपन इन द स्टेडियम्स बिफोर द प्रोसेस ऑल द स्पोर्ट पर्सन टेक पार्ट ऑफ द मार्च पास एंड दे टेक ओथ लेटर ऑन रिक्रिएशनल एंड द कल्चरल प्रोग्राम आर ऑर्गेनाइज। ओलंपिक फ्लेम इज द होस्टेड एंड ओलंपिक फ्लेम ऑफ द स्टेडियम इज द काइंडलेट बाय द टॉर्च। तो ये हमारा इसका जो है आंसर होगा, ये आंसर किस चीज का है, ये आंसर इसी चीज का है कि डिस्कस अबाउट द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द ओलंपिक गेम। अब हम उसके बाद में बात करते हैं कि डिस्कस अबाउट द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द एशियन ओलंपिक गेम्स, अब इसका आंसर इससे डिफरेंट ही होगा, अब उसको भी हम देख लेते हैं थोड़ा, मैं आपको बताया था इसका आंसर किस तरह देना है आपको एग्जाम में या आप अपनी कॉपी में किस तरह कर सकते हैं। सपोज कि ये आता है कि डिस्कस अबाउट द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द एशियन ओलंपिक गेम्स, तो बुक्स में भी इस तरह से बना हुआ है कि ऑन द डे ऑफ द ओपनिंग सेरेमनी ऑल द प्लेयर देयर ब्रदर्स फादर्स एंड ट्रेनर्स यूज टू असेंबल इन द ऑडिटोरियम द एक्सर्ट ऑफ स्पोर्ट्स एंड गेम्स मेड देम टू टेक द ओथ दैट दे वुड पार्टिसिपेटेड इन द गेम अकॉर्डिंग टू द rule and regulations and they had got the training of 10 months after that a pig was killed and offered to the god named Jesus Hyrcanus after that rituals one by one all the players used to come out of the sports arena exactly the at that time the player were introduced to the spectators it one of the spectators has any objection of the against and any players he was not allowed to the participated in the competitions rest of the players who faced no objections against them were allotted to participated that after that the declaration was moved to started the games with the passage of time the number of the game kept on changing such as the 400 meter walking and included in 1974 BC 3 miles race was includes in 720 before Christ on the first day only religious functions were performed the second day was reserved for march past and introduction of the of that chariot race horse race and the pantheon were held in the morning of the third day the rituals of the sacrifice of animals was performed after that competition of races wrestling and the boxing were held the fourth day was the fixed for athletes event wrestling and boxing and on the fifth day recreational program were organized। ये हमारा क्वेश्चन दोनों जो है ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द मॉडर्न ओलंपिक गेम्स एंड एशियन सेरेमनी ऑफ द ओलंपिक एशियन ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द एशियन ओलंपिक गेम्स,
एथेंस ओलंपिक के बारे में मैंने आपको बता दिया है, और जो मॉडर्न ओलंपिक गेम की जो ओपनिंग सेरेमनी है वो भी मैंने आपको जो है क्लियर कर दी। इसमें जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी आपके एग्जाम से रिलेटेड है, 3 मार्क्स मार सकता है। आप लोग जो है क्वेश्चन किस प्रकार से है, 3 ब्रीफली डिस्कस द विंटर ओलंपिक गेम। इन्होंने कहा है कि ब्रीफली डिस्कस द विंटर ओलंपिक गेम। अब विंटर ओलंपिक गेम जो लास्ट में बताया था वही हमें जो है इसका आंसर को बनाना है। और ब्रीफली डिस्कस अगर पूछ लेता तो कई बार 5 मार्क्स में आया था। तो क्वेश्चन बारिश बहुत तेज हो गई, events. These games are also held one in 4 years. These games are practiced on snow and ice. The first Winter Olympic Games were held in the France in 1924. ये याद रखने की चीज़ है। ये एमसीक्यू में क्वेश्चन यहीं से बनेगा कि पहला आइस गेम कहाँ पे हुआ, तो ये हुआ कि 1924 में, ठीक है, फ्रांस में। These games were held in the continuously between 1924 and 1936. Then these Olympics were interrupted by the Second World War. In 1948, these Olympic reviews and were held once in the 4 years. Until 1992, both Winter and Summer Olympic Games were held in the same years. But according to the discussion taken by the International Olympic Committee, the Winter Olympics were held in the 1994, indeed, in of the 1996. The 2-year gap between Summer and Winter Olympics was fixed by the International Olympic Committee. The Winter Olympic Games has been hosted in 3 committees, continent of the world, by 11 different countries. The United States of America has hosted this game 4 times, France 3 times, Austria, Canada, Japan, Italy, Yugoslavia, Norway, Switzerland, and twice each, Germany, Yugoslavia, and Russia. Organized Winter Olympics only once. 12 countries of the world have sent their sport persons or participated. Their sport person to participated in every Winter Olympic Games. These are 6 countries who have won medal at every Winter Olympics. Norway has secured that maximum number of gold medal for the maximum number will be hosted by the South Korea, and after that in 2022 it will be held in the Beijing, China. So this is related to this topic, the questions, and write down the detailed name note of the Asian Olympic Games and elucidate about Winter Olympic. These questions hain, and discuss Summer Olympic Games. So today my topic related the summer winter closing ceremony and the opening ceremony of the modern Olympic game. So completed my topic today. So I will take give the assignment. आप लोग उसको टाइम पे पूरा करें, टाइम पे जमा करें, और अपनी जो प्रेजेंस है वो उसको जो है प्रॉपर बना करके, अपने अटेंडेंस को प्रॉपर बना के रखें, अदरवाइज नहीं तो बाद में बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। ओके स्टूडेंट, हैव अ गुड डे।